चुलबुल बंदर और मोटू राम की विग। आनंदपुर गांव के पास वाले जंगल में एक बंदर रहता था जिसका नाम था चुलबुल। जैसा नाम वैसा काम। चुलबुल पूरे गांव में अपनी शरारतों के लिए मशहूर था और हमेशा कुछ नया मजाक करने की ताक में रहता था। उसी गांव में एक सेठ जी रहते थे जिनका नाम था मोटू राम। मोटू राम जी को अपनी नए नवेले विग नकली बालों से बहुत प्यार था। वो दिन में 3 बार उसे चमकाते और बड़े गर्व से पहनकर घूमते थे। एक दिन चुलबुल ने पेड़ पर बैठे बैठे मोटू राम को अपनी विग की इतनी देखभाल करते देखा। चुलबुल के शैतानी दिमाग में एक जोरदार आइडिया आया और उसकी आंखें खुशी से और भी ज्यादा चमकने लगी। मोटू राम सेठ अपना चमचमाता विग पहनकर शान से बाजार की तरफ चले। उन्हें क्या पता था कि चुलबुल बंदर चुपके चुपके दबे पांव दीवारों और छतों से होता हुआ उनके ठीक पीछे पीछे आ रहा था। जैसे ही मोटू राम एक सुंदर फूल को सूंघने के लिए नीचे झुके, चुलबुल ने मौका देखा। वो बिजली की तेजी से नीचे आया और फुर्ती से उनके सिर से विग उड़ाकर ले गया। चुलबुल विग लेकर भागा और एक दुकान की छत पर जा बैठा। उसने झट से विग अपने सिर पर पहन लिया। विग इतना बड़ा था कि उसने उसकी आंखों को ही ढक लिया था, जिससे वो और भी ज्यादा मजाकिया लग रहा था। अब चुलबुल विग पहनकर बाजार में घूमने लगा। सबसे पहले एक सब्जी वाली की नजर उस पर पड़ी। बंदर के सिर पर विग देखकर वो इतना हंसी कि उसके हाथ से सारे टमाटर नीचे लुढ़क गए। देखते ही देखते पूरे बाजार में हंगामा मच गया। बच्चे बूढ़े जवान सब चुलबुल को देखकर हंसने लगे। हर कोई उंगली दिखाकर कह रहा था, देखो बंदर वाला विग, विग वाला बंदर। इतने में मोटू राम सेठ गुस्से में वहां पहुंचे। लेकिन जैसे ही उन्होंने चुलबुल को अपने विग में देखा, उनका सारा गुस्सा हवा हो गया। उन्हें भी बंदर का वो रूप देखकर इतनी जोर की हंसी आई कि उनके पेट में बल पड़ गए। पूरा गांव एक साथ हंस रहा था। चुलबुल ने विग मोटू राम को वापस कर दिया। उस दिन मोटू राम समझ गए कि नकली बालों से ज्यादा जरूरी है असली हंसी। इसके बाद उन्होंने कभी विग नहीं पहना।